हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी को राधे राधे। भाई हम गेहूँ की बोने की तैयारी कर रहे हैं। भाई पहले हमने रूटरी कटवा दी, टीलर खड्डा लग रहे हैं अपने आप। भाई और हमारा ट्रैक्टर ऐसा रहेगा भाई 241। भाई पापा चला लग रहा है सर। पापा चला लग रहे ट्रैक्टर, हम बैठ के मेले पर भाई मित्रों हम लग गए थे भाई कुंभकर्ण छोड़ देंगे जो मेढा छोड़ दे भाई। मित्रों हम लग गए करण भाई चलो।